चलो तो गाइस आज हम लोड करेंगे ट्रक 2 में बुलेट गाड़ी। चलो तो देखते हैं लोड करने पाते हैं क्या नहीं पाते हैं। ये क्या पट करते हुए वो फायर प्लेन भी। चलो तो कुछ ही सेकेंड में पहुंचने वाले हम ट्रक जहाँ स्टॉप करेंगे, यानी स्टॉप करके इसको हम डाला ओपन कर लेंगे और इसके बाद हम लोड करेंगे बुलेट गाड़ी। चलो देखते हैं इस पर आप स्टॉप कर देते हैं ट्रक को, डाला ओपन करके। ओ भाई ये क्या होता है, इसमें फंस ना जाए। ओ भाई क्या फंसी है लास्ट में। चलो तो इसमें हम डाला ओपन कर देते हैं। चलो थोड़ा सा बैक कर लेते हैं, हम जगह पे इसको सेटअप कर देते हैं। फिर इसके बाद चलो तो जाते हैं।